फैक्ट वीडियो को टाइगर पूरा के पंजे देखना। इतने ताकतवर होते हैं कि एक वार में वो भैंस जैसे बड़े जानवर को भी गिरा सकता है। उसके पंजों के निशान किसी भी जानवर के शरीर पर मौत की मोहर बन जाते हैं। फैक्ट 2, क्या आप जानते हैं कि टाइगर एक अकेला शिकारी होता है? शेर की तरह झुंड में नहीं चलता, वो अकेले निकलता है, अकेले मारता है और अकेले खाता है। फैक्ट 3, टाइगर की दहाड़ सिर्फ डराने के लिए नहीं होती, वो जमीन तक हिला देती है। उसकी गर्जना इतनी तेज होती है कि 3 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है और जब वो दहाड़ता है तो पूरा जंगल रुक जाता है। फैक्ट 4, टाइगर का शरीर पानी में भी वैसा ही काम करता है जैसे जमीन पर। वो तैरने में मास्टर है, वो कई किलोमीटर तक तैर सकता है। मतलब पानी हो या जमीन, टाइगर हर जगह राजा है। फैक्ट 5, हर टाइगर की बॉडी पर बने धारियां यूनिक होती हैं, बिल्कुल इंसान की फिंगरप्रिंट की तरह। कोई भी 2 टाइगर एक जैसे नहीं दिखते। हर टाइगर की वीडियो को पहचान लाइक और उसकी चैनल को धारियों में सब्सक्राइब छिपी करके होती है। तो जरूर इस वीडियो जाना। को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर